आयुर्वेद ने कहा है कि जब भी मौसम में बदलाव आता है, वह अपने साथ अनेक बीमारियां भी ले आता है। आज के समय में एक सामान्य बीमारी का रूप ले चुकी एलर्जी इन्हीं में से है। आधुनिक शोध ने कहा है कि काफी लोगों की एलर्जी उनके पूरे जीवन काल में बनी रहती है, परंतु कुछ में एलर्जी के लक्षण और कारण मौसम बदलने पर अलग अलग तरह की परेशानी देखने को मिलती है। आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति के मुताबिक जब व्यक्ति के शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति कम होने लग जाती है, तो इसका असर एलर्जी के रूप में दिखने लगता है। बता दें कि शरीर की स्वस्थ रोग प्रतिरोधक प्रणाली हानिकारक पदार्थों को पहचानकर एंटीबॉडीज बनाने लग जाती है, जिससे आप इस गंभीर समस्या से बचे रह सकते हैं। अगर ऐसा न हो तो बार बार छींक आना, जुकाम हो जाना, आंखों में जलन रहना, त्वचा पर खुजली, शरीर की बाहरी त्वचा पर लाल निशान हो जाना जैसी एलर्जी आपको काफी परेशानी में डाल सकती है। सामान्य एलर्जी के लक्षण: बार बार छींक आना, नाक और कान में खुजली, जुकाम होना, आंखें लाल होना, जलन या उससे पानी निकलना, अत्यधिक खांसी, श्वास नली में तकलीफ इसके मुख्य लक्षण है। कई बार त्वचा पर लाल दाने निकल आते हैं। अगर आपको ये सभी लक्षण एक साथ दिखाई दे रहे हैं, तो तुरंत किसी आयुर्वेदिक विशेषज्ञ से सलाह लेकर उपचार लेना शुरू कर दें, नहीं तो आने वाले समय में ये बीमारी गंभीर समस्या का रूप ले सकती है। एलर्जी के अलग अलग कारण: एक शोध ये भी कहती है कि काफी लोगों को खाद्य पदार्थों से भी एलर्जी हो सकती है, जिसका असर खाने के 10 से 15 मिनट बाद शरीर की बाहरी त्वचा या आंतरिक रूप से दिख सकता है। कई लोगों को हरी घास, फूल या फिर पेड़ के संपर्क में आते ही छींक आना, त्वचा पर खुजली, आंखों में जलन जैसी एलर्जी हो जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धूल के अंदर काफी ज्यादा माइक्रोब्स पाए जाते हैं, जो आपकी नाक के रास्ते अंदर जाने के बाद नुकसान पहुंचा सकते हैं। काफी लोगों को कीट के काटने पर एलर्जी हो जाती है, जिसके बाद उनके पूरे शरीर की त्वचा पर मोटे मोटे निशान पड़ जाते हैं। इसके अलावा परफ्यूम या फिर अन्य प्रोडक्ट की खुशबू से एलर्जी होने का डर बना रहता है। जब भी मौसम में बदलाव शुरू होता है, तो कई लोगों का गला खराब, जुकाम, नाक से पानी आना, त्वचा में खुजली जैसी अनेक परेशानियों का उनको सामना करना पड़ता है। आयुर्वेदिक उपचार से एलर्जी कैसे दूर करें? अगर आपको पता हो, एलोपैथिक मेडिसिन का असर शरीर में खाते ही दिखना शुरू हो जाता है, परंतु आयुर्वेदिक औषधि शरीर को अंदर से कमजोर कर रहे तत्वों को धीरे धीरे नष्ट करने का काम करती हैं। आज हम आपको लाइफ अवेदा की आयुर्वेदिक दवा के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके नियमित सेवन से आप किसी भी प्रकार की एलर्जी से सुरक्षित रह सकते हैं। जो लोग त्वचा, नाक और फूलों की एलर्जी से परेशान रहते हैं, ऐसे व्यक्तियों की मदद करने के लिए लाइफ अवेदा ने एक शुद्ध हर्बल फार्मूला एलर्जीआई कैप्सूल एंटी एलर्जी और एंटी इंफ्लेमेटरी हर्बल अर्क के मिश्रण के साथ तैयार किया है। यह पूरी तरह से एक हर्बल उत्पाद है। इसे आयुर्वेद में सबसे अच्छी एलर्जी औषधि माना जाता है। इस हर्बल उपचार को तैयार करने में उपयोग की जाने वाली जड़ी बूटियां अपने एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी एलर्जी गुणों के कारण विख्यात हैं। एलर्जीआई कैप्सूल में हरिद्रा, करकुमा लौंगा, नीम, अजादिराक्टा इंडिका, शिरीष, अल्बिजिया लेबेक और अश्वगंधा, विथानिया सोमनिफेरा के शुद्ध अर्क का मिश्रण किया गया है। ये सभी जड़ी बूटियां बिना किसी साइड इफेक्ट दिखाए फायदेमंद साबित होती हैं। आयुर्वेद के अनुसार हल्दी एंटी कैंसर, एंटी डायबिटिक,
एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी एलर्जी गुणों से भरपूर होती है। यह रोगी को त्वचा की खुजली और दर्द से राहत देती है। नीम एक लाभकारी जड़ी बूटी भी है। इसमें कीटाणुनाशक और एंटीसेप्टिक गुण काफी पाए जाते हैं। नीम का इस्तेमाल लोग सर्दियों में त्वचा रोगों को दूर करने के लिए करते हैं। शिरीष जड़ी बूटी का अर्क आपके शरीर से हानिकारक बैक्टीरिया को मूत्राशय के रास्ते निकालकर पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाए रखने में अहम भूमिका निभाता है। एलर्जीआई कैप्सूल में यह जड़ी बूटी अमा से छुटकारा पाने और आपकी प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को बढ़ाने में आपकी सहायता करेगी। अश्वगंधा रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाने के साथ साथ अनेक एलर्जी राइनाइटिस को दूर करने में मदद करता है। सेवन करने की विधि: 1 से 2 कैप्सूल दिन में 2 बार भोजन के बाद सादे पानी के साथ या वैद्य की सलाह के अनुसार। अगर आप इस बीमारी से ग्रसित हैं, तो अभी ऑर्डर करें और आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल आइकॉन को दबा लें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।